सब्सक्राइब करें सक्सेस थ्रिविंग चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है सक्सेस थ्रिविंग चैनल में। और आज मैं आप सभी के लिए इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप सी एग्ज़ाम 2017 के बारे में वीडियो लेकर आया हूं। जो काफ़ी लोगों के कमेंट्स आए कि इसका कट ऑफ के बारे में मैं बताऊं, तो इस आधार पे मैं एक वीडियो लेकर आया हूं। और इस वीडियो में हम कट ऑफ के बारे में बात करेंगे, क्या रहेगी, और उसके मेरिट एनालिसिस करेंगे। और नीचे आप देख पा रहे होंगे कि नीचे लिखा है कि टाइपिंग देने से पहले कर ले अपने आप को इतना मजबूत। तो ये क्यों लिखा गया है, तो ये तो आप वीडियो पूरा देखेंगे तब समझेंगे लिखने का तात्पर्य क्या है और ये वीडियो किस आधार पर रहने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और जानते हैं ग्रुप सी एग्ज़ाम की टाइपिंग के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट के 2 पोस्ट हैं ग्रुप सी के, जूनियर असिस्टेंट पेड अप्रेंटिस, जिनका स्टेज 1 का एग्ज़ाम हो चुका है और स्टेज 2 के एग्ज़ाम के लिए टाइपिंग का टेस्ट होने वाला है। तो मैं इस पोस्ट के लिए कुछ बातें बताना चाहूँगा। तो इसकी जो स्टेज 1 का रिजल्ट आया था, उसका कट ऑफ किसी को नहीं पता कि कितने पे हुआ है, ठीक है, जो सच्चाई है। यूट्यूब में बहुत सारे वीडियो बने, इतना कट ऑफ गया, इतना कट ऑफ गया, किसी का एक्यूरेट सही कट ऑफ नहीं किसी ने बता पाया कितने पे हुआ है। कुछ लोगों के 76, 77, 78 तक के नंबर का हो गया है और किसी लोगों के बता रहे हैं कि 90 तक के नंबर का नहीं हो पाया है। ठीक है, सच्चाई ये है। किसी के अंडर 90, 80 के बीच वाले नंबर का भी हो चुका है, जैसे 85, 84, और कुछ लोगों के इतने रहने पर भी नहीं हो पाया। तो इसका तो रीज़न हाई कोर्ट ही जानता है, हम आप तो जानते नहीं ऐसा क्यों हुआ है। तो इसलिए इसका पिछला जो स्टेज 1 का कट ऑफ क्या गया है ये नहीं बता सकते। हाँ, इतना है कि ये 75 से ऊपर ही रहा है आई थिंक। अभी एकदम सही मैं बता रहा हूँ, इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन 75 से ऊपर रहा है, चाहे जो भी कैटेगरी हो, जनरल हो, ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो। तो मैं उनकी सभी के लिए बात कर रहा हूँ, किससे ऊपर रहा है। तो पहली बात ये है। दूसरी बात यह है कि जब पहले का कट ऑफ क्लियर नहीं है तो आप आगे का स्टेज 2 यानी कि टाइपिंग का कट ऑफ कहाँ से क्लियर कर पाएंगे। ठीक है, चाहे कोई भी वीडियो देख लीजिए, नहीं क्लियर हो पाएगा जब तक रिजल्ट नहीं आएगा, सच्चाई मैं बता रहा हूँ। तो इसलिए एकदम एग्जैक्ट कट ऑफ तो नहीं बताया जा सकता, लेकिन एक अंदाज पे आपको सजेस्ट किया जा सकता है, एक आपको सलाह दी जा सकती है। तो विषय का इस वीडियो का विषय यही है कि मैं कुछ सलाह दूंगा आपको, और आप सब इसको, अगर वीडियो अच्छी लगे तो ध्यान से सुनिएगा, अगर नहीं समझ आ रहा तो आप वीडियो अभी बंद करके जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जिसको ज़रूरत है तो वो पूरी मेरी बात सुने और पूरा वीडियो को देखें। ठीक है दोस्तों, तो फाइनली मैं ये बता रहा हूँ, कुछ बातें आपको मैं 2014 से कुछ चीज़ें मैं दिखाने वाला हूँ। और मैं 2014 के एग्ज़ाम से मैं कंपेयर नहीं करने वाला हूँ इस बार के एग्ज़ाम को, लेकिन मैं कुछ सच्चाई दिखाने वाला हूँ आपको, कि आप भी उस सच्चाई से अवगत हो जाएं और अपने आप को मजबूत कर लें। ठीक है, और अपने आप को भांप ले कि आपको कितना करना है, एग्ज़ाम में क्या लाना है कि आपका भी सिलेक्शन हो पाए। तो इस विषय में इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए मैं कुछ चीज़ें आपको पहले दिखा देता हूँ और समझा देता हूँ। तो दोस्तों ये है 2014 का लिस्ट, जो बच्चे रिटन एग्जाम में क्वालिफाई किए थे उनका रोल नंबर है। ठीक है, रिटन एग्जाम यानी कि स्टेज 1 एग्जाम में जो बच्चे क्वालिफाई किए थे उनका लिस्ट है। ये देख सकते हैं आप, लिस्ट ऑफ क्वालिफाइड कैंडिडेट ऑफ फॉर ग्रुप सी सेकंड स्टेज एग्जाम, मतलब दूसरे स्टेज एग्जाम के लिए ये बच्चे क्वालिफाई कर चुके हैं 2014। ठीक है, तो इनका फर्स्ट स्टेज का एग्ज़ाम का रिजल्ट है और ये अब दूसरे स्टेज का एग्ज़ाम देंगे। तो ठीक है, तो ये लिस्ट निकली थी इनकी फर्स्ट स्टेज के एग्ज़ाम की। तो इसमें मैं एक बंदे का रोल नंबर दिखाना चाहता हूँ आपको। पहले ये दिखा देता हूँ आपको उसका रोल नंबर। ठीक है, कंट्रोल F मारते हैं।
और ये रोल नंबर आप इसमें फाइंड के अंदर देख सकते हैं। एक बार मैं बोल के सुना देता हूँ, आप भी सुनिएगा। 312160559, ठीक है। इसको हम सर्च करते हैं इसमें। ये देखिए ये रोल नंबर है 312160559। मैंने इसको मार्क भी कर दिया है, आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। इस रोल नंबर को एकदम आप ध्यान से देख लीजिए, 312160559, ठीक है। तो ये कैंडिडेट है जो ग्रुप सी के स्टेज 1 रिटन एग्जाम में क्वालिफाई किए हैं, उनका रोल नंबर है। तो इसमें से एक रोल नंबर मैंने उठाया है, इसको मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब आप यहाँ पे भी देख पा रहे हैं वही रोल नंबर है 312160559। अगर नहीं देख पा रहे तो मैं थोड़ा सा स्क्रीन बड़ा कर देता हूँ, आप देख पाएंगे। ये आप देख रहे हैं कि 312160559, जिनका नाम था अभिजीत प्रताप सिंह। और मैं आगे और चीज इनके बारे में दिखा देता हूँ। ये आप देख लीजिए, अभिजीत जी जो थे, इनका रिटेन में जो मार्क्स आया था 42 आया था, ठीक है। 100 में से 42। उस टाइम थोड़ा सा कट ऑफ नीचे गई थी रिटेन की, 40 41 42 वाले भी पास हुए थे, ठीक है। 40 से नीचे नहीं थी, 40 से ऊपर थी, लेकिन ये 42 है इनका नंबर, ये आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। और इन्होंने इंग्लिश टाइपिंग में नंबर जो गेन किया है, ठीक है, तो ये 25 गेन किया है। और हिंदी टाइपिंग में जो इन्होंने पाया है 23.33 पाया है, ठीक है। ये आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। नहीं देख पा रहे तो मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ इसको। ये देखिए, ये रिटन का इनका नंबर है 42। ये इंग्लिश टाइपिंग में इन्होंने 25 पाया था, फुल नंबर पाया था। और हिंदी टाइपिंग में 23.33 पाया था, ठीक है। तो इनका जो ये टाइपिंग का नंबर था 48.33 टाइपिंग का नंबर था टोटल, ठीक है। ऊपर देख पा रहे हैं टोटल मार्क्स टाइपिंग का है। और जो फाइनल मार्क्स था इनका 90.33, 48.33 को हम 42 से प्लस करेंगे तो ये फाइनल मार्क्स इनका 90.33 आया था, आप देख पा रहे होंगे। और इन्होंने रिटर्न में सिर्फ 42 नंबर पाए थे, लेकिन इन्होंने क्वालिफाई किया था। जो मैं क्वालिफाई लिस्ट दिखाया आपको, इनका रोल नंबर था, आप लोगों ने देखा, ठीक है। और आगे चलते हैं, हम बताते कि 2014 ग्रुप सी की कट ऑफ क्या गई थी, इसके बारे में भी बात करते हैं। तो इनका टोटल नंबर 90.33 आया था, ठीक है। तो चलिए कट ऑफ देखते हैं। ये आप ऊपर देख पा रहे हाई कोर्ट रेडिकेचर एट इलाहाबाद नोटिस उत्तर प्रदेश सिविल कोर्ट स्टाफ सेंट्रलाइज रिक्वायरमेंट स्कीम 2014, ये देख पा रहे होंगे। और ये एडवर्टाइजमेंट नंबर सब कोर्ट कैटेगरी सी क्लर्कल कैडरेट 2014। तो ये है इनका कट ऑफ, ठीक है। ठीक है, थोड़ा सा मैं बड़ा कर दिया हूँ। और ये कट ऑफ गया था फाइनल कट ऑफ। तो ये कैटेगरी वाइज, सब कैटेगरी वाइज कट ऑफ मार्क्स सेलेक्टेड कैंडिडेट ऑफ ईच कैटेगरी, ठीक है। तो फॉलोज ये है। तो ये आप देख रहे होंगे, ठीक है। मैं सबसे पहले जनरल की बात करता हूँ, क्योंकि जनरल ही से कट ऑफ एक तैयार होता है। मोस्ट है कि जनरल का कट ऑफ जो होता है तो उससे पता चल जाता है कि आगे का कट ऑफ कितना गया होगा। तो जनरल की आप देख सकते हैं 97.77 गया था, ओबीसी की 92.03, एससी की 82.41 और एसटी की 62.39। तो जनरल्स की भी 97.77 लास्ट है कट ऑफ, ठीक है। ये आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। अब हम आगे की बात करते हैं। तो आप लोगों ने देख लिया कट ऑफ, बाकी और लोग पीएच वगैरह का देखना चाहें तो नीचे है, ये है। वुमेन्स की 75.94 गई थी, बाकी सब एक्स सर्विसमैन, आप देख पा रहे होंगे। चलिए तो आगे देखते हैं वीडियो को। तो मेरा कहना ये है कि जो ये भाई साहब हैं अभिजीत प्रताप सिंह, इनका रोल नंबर जो 312160559 था, अगर ये 42 नंबर रिटेन में लाए हैं, अगर ये 25 इंग्लिश में लाए हैं, मान लीजिए 23.3 इनको जो हिंदी में मिला है, मान लीजिए कि इनको 25 इसमें भी मिला होता,
तो आप 42 प्लस 50 हो जाता है, क्योंकि 25 इंग्लिश 25 हिंदी, ठीक है, 25-25 नंबर का टाइपिंग होता ही है, आप जानते हैं। तो दोनों में अगर इनको फुल नंबर टाइपिंग में मिले होते हिंदी इंग्लिश में, तो इनका टोटल नंबर 92 होता। 42 प्लस 50 92 होता है। फिर भी ये सेलेक्ट नहीं हो पाते। नहीं हो पाते, क्यों नहीं हो पाते? क्योंकि ये जनरल के थे, ठीक है, इनकी कैटेगरी जनरल थी और ये नहीं हो पाते। जनरल का जो कट ऑफ गया है 97.77 गया है, आप जान रहे हैं, ठीक है। तो ये जनरल कैटेगरी के थे और इनका अगर दोनों में अगर फुल भी लाते तो भी नहीं सिलेक्ट हो पाती है। तो इनका रिटन क्वालिफाई किए थे इन्होंने, लेकिन फिर भी सोचिए कि अगर टाइपिंग में भी ये फुल लाते, पूरा का पूरा नंबर लाते दोनों में हिंदी इंग्लिश, तब भी ये क्वालिफाई नहीं कर पाते, क्योंकि कट ऑफ इतनी ऊपर गई थी, इनके नंबर से ऊपर चली गई थी। अगर ये दोनों में क्वालिफाई करते तो 92 बनता, लेकिन कट ऑफ गई थी 97.77, आपको मैंने दिखाया। तो मेरा कहना ये है कि जो इस बार एग्जाम हुआ है ग्रुप सी का, तो ग्रुप सी का जो एग्जाम हुआ है, अगर जो बच्चे 175 से लेकर 180 के बीच में है, सॉरी सॉरी सॉरी, 75 से लेकर 80 के बीच में है, ठीक है, 75 से लेकर 80 के बीच में है, और वो अगर 75 वाला को इतनी मेहनत करनी पड़ेगी कि उसको अगर वो 50 भी लाता है तो 125 नंबर उसके बनेंगे, ठीक है। अगर मैं कहूँ कि एक बंदा 79 75 पे उसका रिटर्न में आया है, ठीक है, 75 नंबर, ठीक है, अगर वो 50 नंबर लाता है, 25 क्या बोलते हैं इंग्लिश में और 25 हिंदी में, ठीक है, ये 50 है, थोड़ा सा इस पे लिखा नहीं जाता है, तो उसका कितना टोटल होगा 125, ठीक है। 7 5 12 होता है, आप बताइए, और 5 ये 125, 125 एक 75 जो स्टूडेंट लाया है, 75 जो स्टूडेंट लाया है इसका 125 ही बनेगा, अगर वो फुल नंबर टाइपिंग में लाता है तब, ठीक है। तो इसके अनुसार मैं ये बता सकता हूँ, आपको इतनी सलाह दे सकता हूँ कि आपको टाइपिंग इस बार बहुत ही अच्छी करनी है। और किन लोगों को बहुत अच्छी करनी है? क्योंकि उनको खुद मालूम है उनका नंबर कितना है और वो कितने पे सिलेक्ट हुए हैं, ये चीज़ तो वो खुद जान रहे हैं, ठीक है। इसमें कोई ज़्यादा नंबर वाला सिलेक्ट हुआ है तो कोई नहीं हो पाया, कोई कम नंबर वाला सिलेक्ट हो गया है तो कोई नहीं हो पाया, तो ये स्थिति थी ग्रुप सी की, आप जान ही रहे हैं। तो मैं एक छोटा सबसे कम नंबर वाला लिया हूँ जिसके 75 नंबर हैं, अगर वो 50 करके आता है, 25 पूरा फुल एकदम टाइपिंग करके आता है, तब उसके 125 बनेंगे। और 75 से लेकर मैं 80 के बीच में जो सेलेक्ट हुए हैं, 80 के 85 ले लीजिए, मैं उनसे यही बस एक सलाह देना चाहूँगा कि भाई आप लोग अपनी टाइपिंग की बहुत मेहनत कर लीजिए, बहुत कोशिश करिए, बहुत अच्छा लाने की कोशिश कीजिए। 49 से नीचे आपको जाना नहीं है किसी भी परिस्थिति में, 49 से कम मत लाइएगा, जोड़ जाड़ के आपको टाइपिंग में 49 आने ही आने चाहिए, ठीक है दोस्तों। और जो उससे ऊपर में सिलेक्ट हुए हैं 85 से ऊपर, 90 85 90 95 जो जिनके नंबर हैं 100 में से रिटन में, तो वो लोग भी कम से कम अच्छा करें। तो उनको थोड़ा मेहनत कम करने की ज़रूरत है, मैं सच्चाई बता रहा हूँ। और जो इतने में सेलेक्ट हुए हैं, जो अपने असलियत जानते हैं कि हम इतने में सेलेक्ट हुए हैं, 75 77 78 81 82 85 जो भी हैं इस नंबर के बीच में, 75 से लेकर 85 के बीच में, ठीक है, 85 के बीच में, तो वो लोग मेहनत कर लीजिए, तभी सिलेक्शन हो पाएगा। और बाकी देख ही रहे हैं कि वो लड़का रिटेन में क्वालिफाई कर गया, और टाइपिंग में भी उसके खराब नंबर नहीं थे, जो अभिजीत मैंने दिखाया अच्छे ही थे। 25 उसने इंग्लिश में फुल लाया था और 23 कुछ करके हिंदी में लाया था, तब भी जाके उसकी मेरिट में नाम नहीं आ पाया। तो ये बाकी तो आपका लक है कि कितनी मेरिट चली जाए। आप रिटेन में क्वालिफाई किए हैं, ये जरूरी नहीं है कि आप
पूरा भी कर आए टाइपिंग में तो सिलेक्शन हो ही जाए, क्योंकि उससे भी ऊपर मेरिट चली जाएगी। ठीक है, ये जरूरी नहीं है कि अगर रिटन में उसने इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आपको क्वालिफाई कर दिया है और तो आप अगले में पूरा भी ला देते हैं तो आपका सिलेक्शन होगा, ये कोई गारंटी नहीं है। ठीक है, क्योंकि अगर कट ऑफ मेरिट ऊपर चली गई तो फिर कुछ कहा नहीं जा सकता है। बाकी वो तो आपके लक के ऊपर डिपेंड करता है, आपके भगवान अल्लाह जो भी आप हैं, जो भी मानते हैं, उनके आशीर्वाद के ऊपर डिपेंड करता है। तो बाकी लेकिन अपनी मेहनत से चूकिए मत, और टाइपिंग होने वाली है आप लोगों की, इस महीना उम्मीद है कि करा ली जाएगी। आज आईसीटी का एग्ज़ाम था 5 तारीख को, तो इसका एग्ज़ाम बस हो जाए तो उसके बाद आप लोग की उम्मीद रखिए कि इस महीने किसी भी तारीख को आपको आपकी टाइपिंग की डेट आ सकती है। ठीक है, तो दोस्तों मैं यही सलाह दूंगा कि कम नंबर वाले 75 से 85 के बीच में जो सेलेक्ट हुए हैं वो थोड़ा अपना मेहनत करें, बाकी तो भगवान और लक के ऊपर है आपके, जो भी होगा। ये नहीं है कि आप रिटर्न में क्वालिफाई कर गए और टाइपिंग में पूरा नंबर ला रहे हैं फिर भी सिलेक्शन रुक जाता है, इस ऐसा मैंने अभी प्रूफ दिखा दिया आप सभी को। तो बस बाकी थोड़ा लक के ऊपर होता है और थोड़ा मेहनत के ऊपर होता है, तो मेहनत करिए। मैं इन लोगों के लिए ये वीडियो लाया था जो 75 से 85 के बीच में, उनको एक सलाह देने के लिए कि बहुत मेहनत की ज़रूरत है आपको। और उम्मीद करता हूँ कि आपको बात समझ आई होगी। और कट ऑफ देखिए, सेफ कट ऑफ मैं बता रहा हूँ इसमें कितना रहने वाला है, 130 130 जिनका जोड़ के हो जाएगा टाइपिंग के बाद। ठीक है, 130 नंबर, ठीक है, किसी भी कैटेगरी का हो, मैं बता रहा हूँ 130 हो जाएगा तो वो चैन की नींद ले सकता है, मेरी कहने की मोटी बात है। ठीक है, 130 32 इससे ऊपर कट ऑफ नहीं जाएगी। 130 128 से लेकर 132 के बीच में रहेगी कट ऑफ आपकी टाइपिंग होने के बाद। तो इतने वाला एकदम सेफ रहेगा, ये सेफ वालों के लिए मैं बोल रहा हूँ। और बाकी तो इससे भी नीचे चली जाए तो लक के ऊपर है, कुछ कहा नहीं जा सकता है, ये इलाहाबाद हाई कोर्ट है। तो चलिए मेहनत करिए और टाइपिंग के लिए एकदम प्रिपेयर रहिए। गुड लक फॉर योर टाइपिंग, ऑल द बेस्ट। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, और हमारे चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए, ताकि इलाहाबाद हाई कोर्ट से रिलेटेड कोई भी वीडियो हो तो आप सभी को टाइम टू टाइम प्राप्त हो सके। तो चलिए तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।